इसकी कल्पना कीजिए, वर्ष 1885 है। कोई सुपर बाइक नहीं, कोई हार्ले नहीं, केवल घोड़े और लकड़ी की साइकिलें। लेकिन दो पागल प्रतिभाशाली लोगों, गोटलिब डेमलर और विल्हेम मेबैक, के मन में एक अजीब विचार आया। क्या होगा अगर आप एक इंजन पर सवार हो सकें? उन्होंने दुनिया की पहली मोटरसाइकिल बनाई जो लगभग पूरी तरह लकड़ी से बनी थी। कोई शौक नहीं, कोई आकर्षक डिजाइन नहीं, बस कच्चा आविष्कार। लोग उन पर हंसे, उन्होंने इसे मौत का जाल कहा, लेकिन वे रुके नहीं, उन्होंने विश्वास किया। एक शरद ऋतु के दिन उन्होंने रीट वैगन को चालू किया। इंजन ने गर्जना की, जमीन हिली और इतिहास बन गया। एक लकड़ी के जानवर से आजादी के दो पहियों तक, यह सब एक पागल सपने से शुरू हुआ। थैंक्स फॉर वॉचिंग। प्लीज लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब।